क्या आपने कभी सोचा है कि दुनिया का सबसे बड़ा जंगल कौन सा है? आज मैं आपको बताऊंगा। अमेज़न रेन फॉरेस्ट दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है जो जनूबी अमेरिका के 9 ममालिक 2.7 मिलियन मुरबा मील पर फैला हुआ है। ये पौधों, जानवरों और हशरात के 10 मिलियन से ज्यादा अक़साम का घर है और दुनिया की 20% ऑक्सीजन पैदा करता है। बदकिस्मती से अमेज़न रेन फॉरेस्ट को जंगलात की कटाई, खानकोनी और मौसमियाती तब्दीली समेत बहुत से खतरात का सामना है। हम इसकी हिफाजत ज़मीनी इस्तेमाल के पायदार तरीकों, जंगलात की बहाली की कोशिशों और मकामी कम्युनिटीज़ की मदद से कर सकते हैं।